So, welcome you all once again. Today my topic of discussion is two-dimensional gel electrophoresis. So why we need to focus on two-dimensional gel electrophoresis? You know, SDS space can classify your protein on the basis of molecular size. Suppose protein A and protein B both have 90 kilodalton. So can you separate by SDS page? Is it possible? No. So is there any technique to know the what is the exact molecular pattern of that? How can you identify these two protein A and B if molecular weight is same? Because SDS space is not going to give the result. Then scientists come up with the new ideas that is known as two-dimensional gel electrophoresis. That is, one is the horizontal and second dimension is vertical. So horizontal is for isoelectric focusing, IEF in short. And second is as like your resolving phase of polyacrylamide gel electrophoresis. So if you guys don't know SDS phase, please go and visit my YouTube channel and first go through SDS phase analysis, then come to know what is two dimensional gel electrophoresis, because without going SDS phase you cannot understand two dimensional gel electrophoresis. So welcome you all, let's start. I already told you what if two protein have same molecular weight. As you can see here that protein A and B have 90 kilodalton molecular weight. And the second thing, so you have to identify protein 1 and 2. So what you will do? So your first, you have to go for first you have to focus on isoelectric point. On this basis you can separate your protein on their isoelectric point by isoelectric focusing. And second dimension is your molecular weight as like SDS page. But in this you don't require any stacking gel, because in this your protein is already stacked. So you need only resolving phase in two-dimensional gel electrophoresis. Okay, so first dimension is your horizontal dimension, that is isoelectric focusing, and your second dimension is very much important, that is vertical dimension, that is based upon molecular size of your protein. So understand, I think we are discussing technique, so this is already very difficult. So let's begin in Hindi to understand the basic funda of this technique. So I have put two status for you to understand how difficult thing can be changed into very simpler one. First, train yourself to let go for everything you fear to lose. Jo bhi cheez aapko lagta hai, jisse aapko dar lagta hai ki aap खो दोगे किसी चीज को, तो सबसे पहले अपने माइंड को ट्रेन करो कि उस सारे चीजों को आप जाने दोगे, तो अगर खोने का, आप खो ही चुके हो तो खोने का डर क्या, ऐसे दिमाग में रखो कि वो खत्म है, वो है ही नहीं मेरे लिए, तो आपको फियर ही नहीं रहेगा. तो अगर आप कोई चीज लूज करने का ताकत रखते हो, ट्रेन योर सेल्फ टू लेट गो. अरे भाई चलो छोड़ो, छोड़ने का जहां आपका सिद्धांत बन जाएगा तो लूज करने का कोई सिद्धांत आपके पास रहेगा ही नहीं, लूज होने का कोई डर ही नहीं रहेगा. इन द एंड पीपल विल जज यू एनी वे, कुछ भी कर लो लास्ट में तुम्हें लोग देखेंगे ही देखेंगे कि तुम क्या हो. सो डोंट लीव योर सेल्फ टू इम्प्रेसिंग अदर्स, किसी को इम्प्रेस करने के लिए जिंदगी मत जियो. जियो तो खुद के जिंदगी को, अपने आप के लिए जी दो, खुद को इम्प्रेस करो और आगे बढ़ो. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं फिर हम भी. चलिए, सो आई थिंक दिस इज माई लास्ट लेक्चर फॉर इलेक्ट्रोफोरेसिस according to me, not for viewers. If viewers tell me to again
go through electrophoresis, then I will go further. But according to me, I will not discuss more about electrophoresis because I am discussing in so many lectures. So just for your recapping, I will go through this simple things. So पहली बात तो यह है ना कि इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी क्या है, ये जानने के लिए आपको समझना पड़ेगा, आपको एग्रोज जेल के टैंक पे जाना पड़ेगा, ठीक है। और इलेक्ट्रोल टैंक जब जाइएगा इलेक्ट्रोफोरेसिस टैंक के पास, तो बड़ा ध्यान से उसको देखिएगा, बड़ा मजा आएगा। आज के बाद जाके ध्यान से अपने जेल को देखिएगा, ठीक है। जेल देखने लगे, ठीक है, जेल आप देख रहे हो। अब क्या देखना है आपको कि ये है आपका भैया बेल, छोटे छोटे यहाँ पे मैं डॉट बना देता हूँ ताकि आपको पता चले आपके बेल्स हैं, ठीक है। अब आपने सैंपल लोड कर दिया, और सैंपल कहाँ से लोड करते हैं, तो निगेटिव टर्मिनल, क्योंकि डीएनए आरएनए प्रोटीन जो भी है निगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की ओर वो मूव करेगा, जब आप इलेक्ट्रिक करेंट देंगे तो मूव करेगा, ठीक। अब जो इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी है वो ड्रिफ्ट वेलोसिटी और इलेक्ट्रिक फील्ड दो बातों पर निर्भर करती है। तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी किसका, तो जो आपका चार्ज स्पीसीज है वो जब बढ़ता है तो वो ड्रिफ्ट वेलोसिटी के अनुसार से बढ़ता है, नॉर्मल वेलोसिटी से नहीं बढ़ता है। क्योंकि जेल के अंदर जेल कोई भी चीज़ देखिए, कोई भी चार्ज पार्टिकल या कोई भी मॉलिक्यूल्स अपने आप को नीचे नहीं जाना चाहता, उसको आप एक्सटर्नल फोर्स दे रहे हो, उसको जाने पर मजबूर कर रहे हो, ठीक है। तो वही हो जाएगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का स्ट्रेंथ इतना ज़्यादा हाई रखते हो, 100 वोल्ट पर चलाते हैं लोग, 120 वोल्ट पर चलाते हैं लोग, ठीक है। तो इतने वोल्ट पे इतने वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस दे करके आप अगर किसी मॉलिक्यूल को मूव कराओगे तो ऑब्वियसली वो मूव करेगा। सो ये क्या करेगा, नेगेटिव से पॉजिटिव टर्मिनल की ओर मूव करने लगेगा, और इसी बेसिस पे आपका मॉलिक्यूलर साइज पे जो छोटा होता है वो जल्दी मूव कर जाता है, जो बड़ा फ्रेगमेंट होता है वो धीरे धीरे मूव करता है। तो इस बेसिस पे आपका एग्रोजेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे जो आपका मॉलिक्यूल है वो मूव कर रहा होता है। तो इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी ड्रिफ्ट वेलोसिटी और इलेक्ट्रिक फील्ड के स्ट्रेंथ पे डिपेंड करता है। ये दो चीज़ क्लियर हुआ, आगे बढ़े। चलिए तो नेक्स्ट बात हम करेंगे कि इसका जब शुरू में अब इलेक्ट्रोफोरेसिस की बात करें, अट्टिसेलियस का बात ना करें तो भैया कुछ बात ही नहीं किया, क्योंकि इनको फादर ऑफ इलेक्ट्रोफोरेसिस कहा जाता है। इन्होंने 1930 से काम स्टार्ट किया, और इसके लिए स्वीडिश बायोकेमिस्ट को नोबेल प्राइज मिलता है इन द फील्ड ऑफ केमिस्ट्री इन 1948। सो माय डियर फ्रेंड्स, और अगर आपको देखना है तो 1940 में ये कहानी स्टार्ट होती है, मूविंग बाउंड्री इलेक्ट्रोफोरेसिस जो कोलाइडल मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए इन्होंने दिया था, और इसकी जो फंडिंग किया गया था वो रॉकफेलर फाउंडेशन ने किया था। दिस इज़ द लिंक इफ़ यू वांट टू विजिट गो एंड वॉच अबाउट द रॉकफेलर फाउंडेशन, ओके। सो एक बात और कहनी है आपको, 1960 से पहले मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में कोई रिवोल्यूशन नहीं था, मतलब कोई तेज़ी नहीं थी। बट 1960 के बाद नॉट ओनली इन दिस फेज, किसी भी फेज में चले जाइए, मतलब कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी के किसी भी फील्ड में, खास करके 1970 के बाद तो ऐसा रिवॉल्यूशन हुआ कि मॉलिक्यूलर बायोलॉजी की फील्ड ही चेंज हो गई, चाहे वो जीनोमिक्स का फील्ड हो, चाहे वो प्रोटियोमिक्स का फील्ड हो, चाहे वो मेटाबोलोमिक्स का फील्ड हो, चाहे वो मेटाजिनोमिक्स का फील्ड हो, या फिर जीनोबायोटिक्स कंपाउंड्स में मॉलिक्यूलर इंट्रैक्शन की स्टडी हो, जैसे ड्रग डिस्कवरी की बात चलती है। तो सबों में जो रिवोल्यूशनाइजेशन हुआ है वो 1960 के बाद ही हुआ है। तो सबसे पहले लैमली साहब ने क्या किया था, SDS के बेस पर उन्होंने इलेक्ट्रोफोरेसिस कर करके लैम्डा फाज के DNA को क्या किया था, सेपरेट किया था, ठीक है। उसके बाद तो क्या कहें, बहुत सारे रिवोल्यूशनाइजेशन हुआ। 1975 में टू डिमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के बारे में आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग टेक्नोलॉजी को निकाली गई, और ये कैसे किया गया हम अपकमिंग स्लाइड्स में आपको बताएंगे। फिर 1997 में जब सैंगर की सिक्वेंसिंग हुई, सैंगर सिक्वेंसिंग आया, तो ना सिक्वेंसिंग प्लेटफॉर्म डेवलप हुए, उसमें भी इस इलेक्ट्रोफोरेसिस का बहुत ज़्यादा योगदान है। कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है आप जाके पढ़ें, और सिंपली मैं इतना ज़्यादा इस लेक्चर में डिस्कस नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि हमारा फोकस जो मेन क्रक्स है वो टू डिमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे बेस्ड है, ठीक है। और 1983 में पल्स फील्ड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस हुआ, इसको मैं थोड़ा सा डिस्कस कर दूँ। जब जीनोमिक DNA आप सेपरेट कर रहे होते हैं तो बहुत बड़ा होता है, ठीक है, लार्ज फ्रेगमेंट्स होते हैं, जो कि इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी में हम लोग 2 KB या 5 KB तक के फ्रेंड्स को जनरली सेपरेट करते हैं, या 10 KB या मान लीजिए 50 KB तक के DNA को आप सेपरेट कर सकते हैं। लेकिन जब पूरा होल जीनोम की बात करें तो आप कैसे सेपरेट करेंगे, तो इसको भी सेपरेशन जीनोमिक्स DNA आप लेंगे तो सेपरेट तो होगा ही होगा। तो
एक नई टेक्निक निकाली गई 1983 में पल्स फील्ड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। इसमें क्या किया गया आपको समझाने के लिए पहले मुझे इसे इरेज करना पड़ेगा, ठीक है। पल्स फील्ड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या किया गया कि आपका यह एक रोज है, जेल बना लिया और आपने इसमें अपना जीनोमिक डीएनए लोड कर दिया, ठीक है। और ए डीएनए आप क्या होगा, जीनोमिक डीएनए पूरा, तो क्या होगा ये मूव तो करेगा लेकिन बहुत ही धीरे धीरे मूव करेगा। तो सारे डायरेक्शन से पल्स फील्ड करने का मतलब थोड़ा रोक रोक करके चारों डायरेक्शन से क्या किया गया कि इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट किया गया। तो जब इधर से कीजिएगा तो थोड़ा इधर मूव होगा, इधर से कीजिएगा तो इधर मूव होगा, इधर से कीजिएगा तो इधर मूव होगा, यानी जब चारों डायरेक्शन से करेंगे तो एटलीस्ट जाना तो क्या है नेगेटिव से पॉजिटिव ही, एनोड की तरफ ही जाएगा ना मॉलिक्यूल, तो एनोड की तरफ लास्टली लास्टली जाएगा। और इस तरीके से मतलब कि एडवांसमेंट इन जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस एक तरह का पल्स फील्ड जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस है, जो कि लार्ज फ्रैगमेंट को सेपरेट करने के लिए यूज किया जाता है, लाइक जीनोमिक डीएनए। ओके, सो लेट्स कम टू द इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी सेपरेशन के दरम्यान कुछ फैक्टर हैं जो अफेक्ट कर रहे होते हैं, वो क्या होते हैं आप थोड़ा देखें, ठीक है। सबसे पहले इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी जो मैंने बोला ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैंने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है चार्ज पार्टिकल के। दूसरा हीटिंग इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट, ओमिक रूल और जूल्स लॉ इफेक्ट। आप कभी ध्यान से जाइएगा टैंक को जब आप जेल निकाल करके जेल डॉक्यूमेंटेशन सिस्टम के पास आप ले जाते होंगे तो अक्सर आपको कभी कभी जेल गर्म दिखता होगा ड्यू टू पुराना बफर रहेगा तो भी ऐसा होगा, और नहीं तो ऐसे भी थोड़ा बहुत हीट जनरेट होता है। लेकिन जब धीरे धीरे जैसे जैसे आपका जो टैंक का वेल में जो आपका रखा हुआ मिक्सचर है, जो बफर है, वो जितना ज़्यादा पुराना हो उतना ज़्यादा हीटिंग इफेक्ट उसमें जनरेट होगा, क्योंकि आयन डिसोसिएशन रेट बढ़ गया होगा उसमें, इसलिए उसमें हीटिंग इफेक्ट होगा, ठीक है। और तीसरी सबसे बड़ी बात है क्या, इलेक्ट्रो ऑस्मोटिक फ्लो, जिसको हम अपकमिंग स्लाइड्स में आपको बताएंगे, ठीक है। तो अब मुझे लगता है कि आपको इलेक्ट्रोफोरेसिस को लेकर के कोई समस्या आपके मन में नहीं होगा, ठीक है। थोड़ी सी और बात कर लें, बात कर ही रहे हैं तो, ठीक है। फोर्स इन्फ्लुएंस्ड बाय पार्टिकल एफ दैट इज कैलकुलेटेड बाय ई इंटू क्यू। देखिए यार, जब भी आप बायोलॉजी पढ़ रहे हैं और फिजिक्स ना आए, बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है ना कि अलाइड साइंसेज को प्रमोट करता है। अलाइड साइंसेज को प्रमोट करने का मतलब क्या है कि बायोलॉजी पढ़ने वाला इंसान को मैथ भी पढ़ना पड़ेगा, फिजिक्स भी पढ़ना पड़ेगा, केमिस्ट्री भी पढ़ना पड़ेगा, बायोलॉजी तो पढ़ना ही पढ़ना है। इट मीन्स बायोलॉजी पढ़ना है तो भैया सब पढ़ना है, ये आप दिमाग में रखो। अगर आपको लगता है कि नहीं हम बायोलॉजी से ही काम चला लेंगे तो आप दिमाग से निकाल दो ये बात को अभी के अभी, ठीक है। तो आपको ये सब कैलकुलेशन वगैरह में बच्चों को अक्सर बायोलॉजी वाले स्टूडेंट बोलते हैं सर मैथ में मुझे बहुत तकलीफ होता है, तो भैया मैथ को अडेप्ट कर लो और फिजिक्स को उससे भी ज़्यादा अडेप्ट कर लो दिमाग में, ठीक है। तो फोर्स इन्फ्लुएंस बाय पार्टिकल एफ इज कॉल्ड एज ई क्यू, मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है और आपका चार्ज कितना है, ए डिफाइन करेगा फोर्स इन्फ्लुएंस बाय पार्टिकल। मूविंग जो वेलोसिटी होगी पार्टिकल की, जो आपका चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा होगा, वो पोटेंशियल डिफरेंस पी डी, जिसको वोल्टेज से नापा जाता है, और इलेक्ट्रिक फील्ड का जो रेशियो होगा उस पर डिपेंड करेगा। और जो फाइनल वेलोसिटी जो होगी, ड्रिफ्ट वेलोसिटी आपकी होगी, वो चार्ज इंटू क्यू बाई टोटल फोर्स, क्या आपका पार्टिकुलर क्या करता है कि नहीं जाने का कोशिश करता है, तो वो रुका रहेगा जहाँ पे, तो उसको ज़बरदस्ती आपका इलेक्ट्रिक फील्ड उसको भेजेगा। तो ये सारा चीज़ डिफाइन करेगा कि आपका मॉलिक्यूल कहाँ पे सेपरेट होगा, और ये सारी चीज़ें डिफाइन करती हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस की बेसिस को, ठीक है। समझ में आया, चलिए ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको कहा था कि आपको ऑस्मोसिस बताएंगे कि इलेक्ट्रोफोरेटिक मोबिलिटी में कैसे ऑस्मोसिस का रोल होता है, तो चलिए हम देख लेते हैं इसको, है ना, कैसे देखें। तो आप ध्यान से अगर यहाँ पे देखेंगे आप, तो आप क्या पाएंगे कि जब ऑब्वियसली ये कैथोड है और ये एनोड है, तो आपका जेल में इस तरह से आपका जो भी पार्टिकल है वो मूव करेगा, ठीक है। जब इलेक्ट्रोफोरेटिक माइग्रेशन होगा तो उसके अपोजिट में आपका ऑस्मोसिस की क्रिया हो रही होगी, जो आपका बफर होगा उसके अपोजिट से घूम रहा होगा और मॉलिक्यूल उसके इधर से। कभी आप जाके अच्छे से टैंक को देखिएगा तब आपको समझ में आएगा ये सारी बातें जो मैं आपको बता रहा, चाहे वो SDS पेज हो, चाहे वो कोई भी पेज हो, इलेक्ट्रोफोरेसिस जहाँ होगा तो बफर उल्टी दिशा से जाती है और माइग्रेशन उसके उल्टा दिशा से होता है, ठीक है। और ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा आपको
समझ में आएगा जब आप एक्सपेरिमेंट, अभी आप ये सोचो कि आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो। मेरे क्लास में खास करके इस चीज़ का ध्यान रखें कि आप एक्सपेरिमेंट लगा रहे हो, और ये चीज़ दिमाग में रखो कि हम ऐसा जो बोल रहे हैं, आप सोचो, इमेजिन करो कि हम ऐसा कर रहे हैं, तो आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। ग्लिसरॉल एंड यूरिया एडेड फॉर कीपिंग वाटर इन स्ट्रिप फॉर सर्टेन टाइम इन बिगिनिंग ऑफ द SDS पेज। जानते हैं जब SDS पेज करते हैं, जब खास करके बहुत ही हाई स्टडी के लिए करना हो और बहुत ज़्यादा कुछ चेक करना हो, तो ग्लिसरॉल हम ऑलरेडी बफर में एक्स कर ऐड कर देते हैं और थोड़ा सा यूरिया भी डाल देते हैं, ताकि जो जो मोशन हो उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो कार्बोक्साइलिक ग्रुप जो होता है स्ट्रिप्स में, वो नेगेटिवली चार्ज होता है ड्यूरिंग इक्विलिब्रेशन। हम आपको बताएंगे कार्बोक्साइलिक एसिड, ऐसे भी आपको पता है कि जैसे ही डीप्रोटोनेट होगा यहाँ पे OH होता है, जैसे ही हाइड्रोजन यहाँ से हटेगा तो यहाँ पे कौन सा चार्ज आएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। दिस काउज इलेक्ट्रो इंडोस्मोसिस, वाटर ट्रांसपोर्ट आउट ऑफ द स्प्रिट टुवार्ड्स द कैथोड, कैथोड के टुवार्ड्स चलेगा आपका ऑस्मोसिस की क्रिया, और कैथोड से एनोड की तरफ आपका चलेगा क्या, आपका पार्टिकल मूव करेगा, ठीक है, समझ में आया। चलिए आगे बढ़ें। SDS पेज के बारे में हमने पहले ही डिस्कस कर रखा था, लेकिन थोड़ा सा एक बार फिर से, SDS पेज में क्या होता है, इलेक्ट्रोफोरेटिक मेथड है जो कि सेपरेट करता है पॉलीपेप्टाइड को अकॉर्डिंग टू देयर मॉलिक्यूलर मास और वेट। टेक्निक्स परफॉर्म, पॉलीक्रोमाइट जेल कंटेंट सोडियम डोडिकाइल सल्फेट। अगर आप SDS यूज नहीं करेंगे तो कहलाएगा नेटिव पेज। जैसे आपको आपको प्रोटीन को डिग्रेड नहीं करना है, उसका नेटिव स्ट्रक्चर देखना है, तो आप SDS नहीं डालेंगे, तो वो जिस तरह का ग्लोबुलर स्ट्रक्चर है वो ग्लोबुलर स्ट्रक्चर में रहेगा। DDT हो गया, और भी कई चीज़ें हैं, वो आप नहीं डालेंगे तो वो क्या कहलाएगा, नेटिव पेज कहलाएगा। और जैसे ही आप SDS यूज कर लिए तो नेटिव पेज की ऐसी की तैसी हो जाती है, ठीक है, वो प्रोटीन डिग्रेड कर देता है SDS और यूनिफॉर्म नेगेटिव चार्ज क्रिएट कर देता है। लेकिन एक चीज़ है कि लीनियराइज करने का काम SDS का नहीं है, लीनियराइज कौन करेगा, DTT और आपका क्या करेगा, बीटा मरकैप्टो इथानॉल, ये दोनों क्या करेंगे, तोड़ देंगे। और आइडोएसिटामेट हम लोग इसलिए मिलाते हैं ताकि ये फिर से जाके ज्वाइन ना कर जाए, ठीक है। और जो आप आजकल जितना भी SDS पेज कर रहे हैं तो ग्लाइसिन बफर यूज करते हैं, ठीक है, ट्रिस्ग्लाइसिन। या इसका जो इजाद करने वाले बाबू थे वो लैमली थे, वो मेरा नहीं था, ठीक है, और आपका नहीं है, इसको सबसे पहले लैमली साहब ने दिया, तो ये आप दिमाग में रख लेंगे, ठीक है। दिस बफर सिस्टम सेपरेट प्रोटीन एट हाई pH विच कन्फर्स द एडवांटेज ऑफ मिनिमल प्रोटीन एग्रीगेशन एंड क्लीन सेपरेशन एट रिलेटिवली वेरी हाई प्रोटीन लोड। बहुत ज़्यादा प्रोटीन लोड कीजिएगा तो भी आराम से लैमली बफर में आप क्या करते हैं, प्रोटीन को सेपरेट कर लीजिएगा, ठीक है। कुछ खास बातें आपको जो याद रखनी है वो ये याद रखनी है, क्या, कि जब कास्टिंग जेल करेंगे तो आपको दिमाग में इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या होना चाहिए, हाई क्वालिटी रिएजेंट होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात, टीमिड जो होना चाहिए, पुराना नहीं होना चाहिए, बहुत पुराना, अगर आप बहुत ओल्ड टीमिड यूज़ करें तो पॉलीमराइजेशन में प्रॉब्लम होनी होनी है, ठीक है। FPS जो है ये क्रिस्टल तैयार करता है और पॉलीमराइजेशन रेट को फास्ट करता है। और जब भी आप देखेंगे चाहे SDS पे जो कोई भी जेल को अगर सॉलिडिफाई करना होता है तो ये दो ही इम्पॉर्टेंट कंपाउंड्स हैं जो कि पॉलीमराइजेशन को फास्ट कर देते हैं, ठीक है। और टीमिड और FPS का कंसेंट्रेशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है आपके जेल के क्वालिटी पे। जब हम आपको दिखाएंगे 2D जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या क्या हम गलती करते हैं प्राय, तो आपको ये सब चीज़ें बहुत ध्यान से समझ में आएगी, ठीक है। तो भाई इनके बारे में तो बात करना ही मतलब है कि ऐसा मैंने कभी, नॉर्मल साइंटिस्ट तो भाई इसको नहीं मान सकते, ओ फारेल को, ये हैं ओ फारेल, अभी भी बायोकेमिस्ट हैं यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया सैन फ्रांसिस्को में, ये अपॉइंटेड हैं एज ए बायोकेमिस्ट। इनका काम ड्रोसोफिला पे है, ड्रोसोफिला पे काम करते हैं, और इनके बारे में ज़्यादा पढ़ना है। एक मैंने यहाँ पे आपको एक दिया है, अगर टाइम मिले तो प्लीज़ इसको आप गो थ्रू कीजिएगा। ये पैट्रिक साहब का बातचीत है मीडिया के थ्रू, और ये करंट बायोलॉजी में छपा था, तो मैंने सोचा कि भाई यहाँ पे क्यों मैं आपके से शेयर करूं। तो अगर आपके पास टाइम हो तो पैट्रिक के बारे में थोड़ा पढ़िए। ही सो मतलब फैंटास्टिक पर्सन, हारे नहीं अपने लाइफ में। सबसे पहले इनकी जो लेके गए थे अपना 2D जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का थिंकिंग, भाई ऐसे भी हो सकता है प्रोटीन के साथ, कोई नहीं माना था, डंप कर दिया गया था। बाद में आज सारे लोग इनकी बात को फॉलो करते हैं। तो मैंने पहले ही बताया था कि
doesn't care anyone. Care yourself, because you are going to decide your future. Nobody will decide you what you have to do. ठीक है, तो अपने ज़िंदगी को कैसे लेके चलना है भाई, आपको एक खुद से डिसीजन लेना है. ठीक है, तो फर्स्ट डायमेंशन मैंने आपको क्या बताया था, आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग, और दूसरा डायमेंशन था पॉलीक्रोमाइट जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस. लेकिन जब शुरू शुरू में 1975 में जब ये स्टार्ट हुआ, तब सबसे पहले लोग कैप्रेलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस को परफॉर्म करते थे. ग्लास कट वो होता था, ट्रिप होता था, ग्लास ट्यूब होता था, जिसमें एम्फोलाइट्स के थ्रू क्या किया जाता था कि पीएच ग्रेडियंट तैयार किया जाता था. तो ये मैनुअल बिल्कुल किया जाता था, और इसमें क्या होता था कि जब आप एक बार आप काम करते थे तो रिप्रोड्यूसिबिलिटी रेट बहुत कम होता था, क्योंकि जब एक बार आप किए दूसरी बार वही किए तो क्या था कि सिस्टम उतना ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड था कि आप जब करते तो रिप्रोड्यूसिबिलिटी का जो रेट था, एक्यूरेसी और प्रिसीजन जिसे हम कहते हैं, वो कभी नहीं हो पा रहा था. ठीक है, तो अब लोगों ने सोचा भाई कि क्या किया जाए, तो हम आपको थोड़ा दिखाएं कि टू डिमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस को, मैं बाद में बताऊंगा ये जो इसका है कि कैसे इसको सोल्व किया गया. जब हम एंजेलिना के बारे में बात करेंगे तो आपको पता चलेगा. ठीक है, टू डिमेंशनल फेज जो प्रोटियोमिक्स में हम यूज करते हैं, क्या क्या करते हैं, ये हम आपको थोड़ा सा एक जगह आपको करके दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, और एक कई बार हम आपको दिखाएंगे ताकि आपको ये चीज़ें कंसेप्ट बने कि हम जा कहाँ रहे हैं, हम किस ओर, हम अपने लेक्चर को किस तरफ मोड़ के ले जाना चाहते हैं, ये हम आपको दिखाना चाह रहे हैं. ठीक है, सबसे पहले आप क्या किया, आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग से फर्स्ट डायमेंशन में आपने प्रोटीन को दिया, रिडक्शन करेंगे, अल्काइलेशन करेंगे, और फिर आप क्या करेंगे, सेकेंड डायमेंशन में अपने प्रोटीन को डालेंगे, और इस पर आपका मॉलिकुलर बेसिस पे आपका प्रोटीन सेपरेट होगा. स्टेन करेंगे, चाहे सिल्वर स्टेन करें, कोमासी करें, या फ्लोरेसेंस करें, या आउटो रेडियोग्राम के थ्रू आप चेक करें, चाहे जैसे भी करें, आपको क्या करना है, अपने प्रोटीन ऑफ इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करना है, और जो आइडेंटिफाइड प्रोटीन होगा उसको यहाँ से कट करना है. और कट करने के बाद आप क्या करेंगे, एक्सीजन स्पोर्ट करने के बाद यू हैव टू डू मास स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री. सो आवर नेक्स्ट आवर कमिंग डेज लेक्चर विल बी ऑन मास स्पेक्ट्रोस्कोपी रिलेटेड टू द प्रोटियोमिक्स क्लास. सो ये चीज़ आपको समझ में आया कि हम कैसे कैसे धीरे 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 प्रोटियोमिक्स के डेप्थ में जाने की कोशिश कर रहे हैं. सबसे पहले हमने अमीनो एसिड कवर किया, इसलिए किया ताकि आपको धीरे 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 प्रोटियोमिक्स का छोटी छोटी चीज़ों को समझ में आए. और आज हम टू डायमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में हैं, और हम टू डायमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कर रहे हैं. ठीक है, समझ में आया कि हम ऐसे क्यों घुमा रहे हैं आपको, क्योंकि हम लोग प्रोटियोमिक्स को फोकस किए हुए हैं अभी. ठीक है, चलिए, तो फर्स्ट डायमेंशन का ये कुछ पहले पुराने ज़माने का जो इक्विपमेंट्स थे वो यहाँ पे हैं, जिसके थ्रू हम क्या करते थे, आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग को परफॉर्म करते थे, और आज भी इसका यूटिलाइजेशन होता है. ठीक है, तो इवोल्यूशन कैसे हुआ टू डबल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में, तो सबसे पहले प्रॉब्लम क्या था आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग की, मैंने पहले ही बता दिया आपको कि जब हम कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस कर रहे थे तो उसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था. ठीक है, और नेटिव प्रोटीन का तो डिनेचुरेशन वगैरह का और भी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था कि अब कैसे करें. ठीक है, बहुत ज़्यादा लॉन्गर टाइम तक हो रहा था, टेक्निक को कोई बढ़िया से जैसे कि कंसाइज करना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था. ठीक है, और कभी लॉन्ग बन रहा था, कभी जेल रॉड की साइज़ नहीं निर्धारित हो रही थी, तो ये सारा टेक्निक्स को क्या कर रहा था, सही से मतलब कि इम्प्लीमेंट होने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी. ठीक है, हर बैच टू बैच वेरिएशन हो जा रहा था, क्योंकि एम्फोलाइट जो है इस बार आप जितना डाले हो सकता है कि वो बाइंडिंग में नेक्स्ट टाइम किसी और करे, क्योंकि कोई प्रिसीजन नहीं था, कोई मतलब पैटर्न तैयार नहीं था कि मुझे कैसे करना है. तो रिप्रोड्यूसिबिलिटी रेट क्या था, ऑब्वियसली कम जाएगा. ठीक है, लॉस ऑफ मोस्ट ऑफ बेसिक प्रोटीन एंड सम एसिडिकॉन, जैसे आप प्रोटीन पढ़ते हैं तो प्रोटीन में एसिडिक अमीनो एसिड होते हैं और बेसिक अमीनो एसिड होते हैं, तो ये अल्टीमेटली डिसाइड करते हैं प्रोटीन का नेचर कैसा है. अगर बहुत ज़्यादा मान लो कि प्रोटीन में एसिडिक अमीनो एसिड है तो प्रोटीन भी एसिडिक नेचर का हो जाएगा, और बहुत ज़्यादा बेसिक अमीनो एसिड है तो फिर वो प्रोटीन बेसिक नेचर का होगा. और अगर बेसिक प्रोटीन और एसिडिक प्रोटीन, तो मेजरली केस क्या हो रहा था, जब बेसिक प्रोटीन हो रहा था वो कम्प्लीटली लॉस ही हो जा रहा था. तो एक ट्रेडिशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस जो टू डी चला रहे थे लोग, उनमें उनको बहुत प्रॉब्लम हो रही थी. ठीक है, तो
वही हर काम में लेडीज हमेशा आगे रहती हैं, यहाँ पे भी हैं, ठीक है। तो इनके बारे में बात किया जाए, ये हैं आपके एंजेलिका जॉर्ज। एंजेलिका जॉर्ज ने क्या किया, ये सारे जो भी जानते हैं, जब भी आपको कोई प्रॉब्लम दिखेगा ना, उसका कोई ना कोई सलूशन होगा, बस सोचने का नज़रिया बदलना पड़ेगा और सोच बदलनी पड़ेगी। जब तक आपका सोचने का नज़रिया नहीं बदलेगा, सोच नहीं बदलेगा, यू कैन नॉट डू एनीथिंग। सो आई वॉन्ट टू सैल्यूट हर। सो वॉट सी डिड, सी नोटिस ऑल द प्रॉब्लम एंड कम टू नो दैट वाई नॉट वी हैव टू इमोबिलाइज दिस ऑल एम्फोलाइट्स। इमोबिलाइजेशन एक टेक्निक होती है जिसमें हम क्या करते हैं, किसी चीज़ को किसी सरफेस से स्टिक कर देते हैं, इमोबिलाइज होने के बाद वो जाएगा ही नहीं कहीं। तो इमोबिलाइजेशन इज द बेसिक प्रॉब्लम, बेसिक सॉल्यूशन फॉर ऑल दोज प्रॉब्लम्स। तो व्हाट सी डिड दैट ऑलरेडी पब्लिश्ड बाय दिस ग्रुप्स इन 1982। सो व्हाट दे डिड, पीएच ग्रेडियंट आर प्रिपेयर्ड बाय को पॉलीमराइजेशन ऑफ अक्राइल अमाइड मोनोमर विद अक्राइल अमाइड डेरिवेटिव्स कंटेनिंग कार्बोजाइलिक एंड टर्शियरी अमीनो ग्रुप, दीज आर एम्फोलाइट्स। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड कि व्हाट दे वांट टू डू, व्हाट दे वांट टू से। क्या कर रहे थे इन्होंने कि को पोलराइज कर रहे थे, एक ऐसा स्ट्रिप बनाया गया जिस स्ट्रिप्स पे क्या किया गया, कार्बोजाइलिक एसिड ग्रुप को और टर्शियरी अमीन ग्रुप को इमोबिलाइज करने लगे। तो इमोबिलाइज हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक ग्रेडियंट तैयार होगा। और इसको इस तरीके से इन्होंने किया कि पीएच को खासा ध्यान दिया गया इसमें, कि पीएच ग्रेडियंट भी तैयार किया गया। ये तो किया ही गया, उसके साथ साथ पीएच का भी ग्रेडियंट तैयार किया गया, जिससे क्या हो कि आराम से एक एक रेंज बन जाए जिस पे आराम से कोई प्रोटीन सेपरेट हो। तो पहला इन्होंने आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग को ध्यान में रखते हुए इन्होंने क्या किया, एक ऐसा स्ट्रिप तैयार किया जिसमें पीएच का खासा ध्यान रखा गया, एक तरफ एसिडिक को रखा गया, एक तरफ बेसिक यूनिट को रखा गया, और एक सबसे पहले जो बना था वो इसी टाइप का बना था, ठीक है। तो हम इनके बारे में थोड़ा और पढ़ लें जो मैंने लिखा है यहाँ पे, ना। सो पीएच ग्रेडियंट्स आर प्रिपेयर्ड एंड को पॉलीमराइजिंग अक्राइल अमाइड मोनोमर विथ अक्राइल अमाइड डेरिवेटिव कंटेनिंग कार्बोजाइलिक ग्रुप फॉर द निगेटिव चार्ज एंड टर्शियरी अमीन ग्रुप फॉर द पॉजिटिव चार्ज ऑन द बेसिस ऑफ द पीएच ग्रेडियंट। पीएच ग्रेडियंट इज फिक्स्ड, नॉट अफेक्टेड बाई द सैम्पल कंपोजिशन। वट एवर द सैम्पल कंपोजिशन दे हैव, दे डोंट थिंक ऑन द सैम्पल, जस्ट दे फिक्स पीएच ग्रेडियंट एंड ऑल दीज ग्रुप्स। सो वॉट हैपन, रिप्रोड्यूसिबिलिटी रेट इज ड्रास्टिकली इंक्रीज ड्यू टू इमोबिलाइजेशन विच आई हैव ऑलरेडी डिस्कस। सो मॉडिफाइड बाई एंजेलिका जॉर्ज बाई यूजिंग अ थिन फिल्म टू सपोर्ट द थिन पॉलीक्रामाइड दैट इज नोन आइसो इलेक्ट्रिक फोकसिंग जेल। सो दिस जेल इज क्रिएटेड बाई एंजेलिका जॉर्ज। सो प्रोफेसर जॉर्ज एंड को वर्कर हैव पॉइंटेड डेवलपमेंट ऑफ 2G इलेक्ट्रोफोरेसिस टेक्नोलॉजी बाई इंट्रोड्यूसिंग IPG स्ट्रिप्स। Nowadays these strips is drastically used and very commercial, it is available and people are using, but they don't know who developed this, how these things are developed. Cast on plastic packaging as well as narrow and wide range of IPG strip with long separation distance and IPG gel. और आपको मैं बताऊँ कि अब यही नहीं कि 3 से 12 का स्ट्रिप बना हुआ है, अब इन्होंने क्या किया कि मैं आगे आने वाले अपकमिंग लेक्चर में बताऊंगा कि कैसे इन्होंने इसको मिनिमाइज किया और कैसे इसे शॉर्ट किया, ठीक है। तो ये है आपका IPG स्ट्रिप्स और ये है आपका लंबा वाला, ये अलग रेंज का और ये अलग रेंज का। ये कैसे किया गया इसके लिए यहाँ पे कुछ है, आपको जो प्रोटीन होगा उसका कोई ना कोई PI होगा, हाँ ठीक है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होगा मॉलिक्यूलर। तो कैसे निकालेंगे, एक स्पेसिफिक पे ऑलरेडी अवेलेबल है टूल्स, उसके थ्रू आपको पता चलेगा कि आपका प्रोटीन किस नेचर का। तो ये ज़्यादा ज़रूरी है रेदर देन कि पूरा IPG स्ट्रिप्स 3 से लेकर 15 तक का यूज करो, 12 तक का यूज करो। और जब आपका प्रोटीन का PI ही आपका 6 है तो क्यों आप 3 से 12 यूज करें, क्यों नहीं आप 4 से 6 के बीच में, 4 से 7 के बीच का कोई ऐसा यूज करें ताकि आपको तो अपने प्रोटीन से मतलब है ना। तो
तो इस तरह का स्क्रिप्ट डेवलप किया गया जो कि स्पेसिफिक पीएच रेंज का ही था, जिसमें आपको जो जिस जिस पीएच का रेंज का है उस पीएच का रेंज का आपका प्रोटीन सेपरेशन में थोड़ी सी आपको सहायता मिलेगी, इसलिए इस तरह का किया गया। ठीक है, देखिए इसको एक व्यक्ति ने क्या किया कि 4 से 7 पे चलाया, ए पी जो आईपीजी स्ट्रेप था वो 4 to 7 का था, तो इस पे मात्र इतना स्पॉट्स आए। और जब इसने देखा कि मेरा जो आइसोलेक्ट्रिक पॉइंट है समहाउ इसके बिटवीन में था, तो इन्होंने थोड़ा सा रेंज क्या किया, कम कर दिया, 4.7 से 5.9 के बीच में। देखे देखे स्पॉट्स की नंबर बढ़ गई और क्वालिटी भी बढ़ गई। सो ये आपको डिसाइड करना है कि आपका प्रोटीन का आइसोलेक्टिक पॉइंट क्या है, इस बेसिस पे आप आईपीजी स्ट्रिप्स यूज करें, रादर देन कि कुछ भी बहुत बड़ा उठाए चला दिए। तो ऐसा नहीं है कि आप बहुत बड़ा चला दिए तो आपको आपका प्रोटीन दिख जाएगा, नहीं, बी स्पेसिफिक एंड स्टिक टू द पॉइंट, आपको करना क्या है। ठीक है, जैसा कि यहाँ पे प्रोटीन हेट्रोजेनिसिटी के लिए समझाने के लिए यहाँ पे भी सेम किया गया कि जब ए आईपीजी स्ट्रिप्स लॉन्गर रेंज का उठा लिए तो उनको मात्र एक स्पॉट मिला, और 4 to 7 का यूज किया तो देखिए एक ही स्पॉट की जगह अब यहाँ पे कितने सारे स्पॉट्स दिख रहे हैं। तो ये आप पे निर्भर करता है कि आप कैसे अपने आईपीजी स्ट्रिप्स को चूज करते हैं। अब है आईपीजी बफर को भी आपको चूज करना है कि आपको कैसे बफर में काम करना है। ठीक है, आईपीजी बफर आर एम्फोलाइट कंटेनिंग बफर कंसनट्रेटेड स्पेसिफिकली फॉर्मुलेटेड फॉर यूज विथ इम्यूनो बिलिन ड्राई स्ट्रिप जेल। ठीक है, इच आईपीजी बफर टाइप प्रोड्यूस मोर यूनिफॉर्म कंडक्टिविटी अलोंग द इमोबिलिन ड्राई स्ट्रिप ड्यूरिंग द फोकसिंग रिजल्ट इन वाइडर लैटिट्यूड इन रन टाइम। द आईपीजी बफर ऑल्सो एलिमिनेट द पोटेंशियल हाई बैकग्राउंड स्टेनिंग। द बफर सप्लाइड इन 1 ml एलिकोड आर डाइल्यूटेड 50 or 200 fold इन द रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन डिपेंडिंग ऑन द फर्स्ट डिमेंशन सिस्टम एंड पीएच रेंज ऑफ द स्ट्रिप। कहने का मतलब क्या है कि आपको अगर आईपीजी बफर यूज करना है तो आपको ध्यान रखना है कि आपका प्रोटीन का क्या है, उसी तरह से आप बफर यूज करेंगे। ठीक है, ये नहीं कि उठाए और बफर जितना मैंने उतना आप पूर कर दिए। ठीक है, आपका कितना प्रोटीन सैंपल और कितना रिजॉल्व करना है ये सारी चीज़ें डिसाइड करेंगे कि आपको बफर कितना लेना है। ठीक है, सबसे पहले आपको उसे क्या करना है, कितना फोल्ड डाइल्यूट करना है। डाइल्यूशन आप किस में करेंगे, नॉर्मल सी बात है, हम लोग मिलीक्यू वाटर यूज करते हैं, डबल डिस्टिल वाटर भी चलेगा। ठीक है, तो रिहाइड्रेशन एक प्रोसेस होता है, आईपीजी स्ट्रिप को यूज करने से पहले हम उसको रिहाइड्रेट करते हैं हाफ एन आवर और फिर लॉन्गर टाइम के लिए पूरा ओवरनाइट भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपको यूज क्या करना है। पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन के लिए आप कभी भी लॉन्गर टाइम के लिए स्ट्रिप को डिप करके नहीं छोड़ देंगे, क्योंकि पता चला कि वो ऑलरेडी मॉडिफाइड हो गया। स्ट्रिप्स को बहुत लंबे समय के लिए रखेंगे तो स्ट्रिप पे भी मॉडिफिकेशंस होते हैं क्योंकि वहाँ पे भी इंड्स हैं, तो बहुत देर तक हम पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन के लिए स्ट्रिप को डिप नहीं करके रखते हैं। ठीक है, तो आईपीजी बफर सॉल्यूशन आर यूज टू बी विथ इम्यूनोबिलिन ड्राई स्ट्रिप जेल टू इम्प्रूव प्रोटीन सोलेबिलिटी प्रोड्यूस मोर यूनिफॉर्म कंडक्टिविटी अक्रॉस द पीएच ग्रेडियंट एंड स्पीड अप आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग। तो आपको आईपीजी बफर किस रेंज का चाहिए, क्या आपको बफर चाहिए, कैसे चाहिए, उस बेसिस पर ये सारा बफर तैयार किया गया है और ये सारे बफर्स आपको यूज करने अकॉर्डिंग टू योर नीड, नॉट ऑन कि जो मन में आया आप कर लिए। ठीक है, तो आईपीजी स्ट्रिप्स एग्जांपल आपको मैंने बताया कि 4 to 7 भी हो सकता है, 3 to 10 भी हो सकता है, और भी हो सकते हैं, लेंथ 7 to 24 सेंटीमीटर का हो सकता है, उससे बड़ा भी हो सकता है। ठीक है, लार्ज जेल आर रिकमेंडेड टू रिजॉल्व स्पॉट बेटर, लार्ज जेल बनाते हैं लेकिन हमें ये कहना है कि बी स्पेसिफिक ना, जब आपको जान रही है आपका आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट है तो क्यों ज़्यादा बड़ा जेल बनाना, ज़्यादा मतलब कि इसमें पचड़े में पड़ दो। जितना आप ज़्यादा फंसे, जितना आप ज़्यादा सोच के चलेंगे उतना ही आपका रिजल्ट निगेटिव आएगा, आई एम डैम श्योर। ठीक है, तो हैंडलिंग इज रियली वेरी टीडियस। ओके, सो मैंने आपको बताया रिहाइड्रेशन करना बहुत ज़रूरी है, तो रिहाइड्रेशन कैसे करेंगे, तो प्रोटीन एक्सट्रैक्ट आप क्या करेंगे, एक्सट्रैक्टेड प्रोटीन को स्ट्रिप में रख लेंगे। रिहाइड्रेशन क्या करेंगे, आईपीजी स्ट्रिप को ओवरनाइट के लिए आप क्या कर सकते हैं कि जो उसका बफर है आईपीजी बफर उसमें आप रख देंगे, और दो तरह से आप इसको रिहाइड्रेट कर सकते हैं, या तो पैसिवली या तो
एक्टिवली करेंगे तो लो वोल्टेज करंट आप उसमें देंगे, लो वोल्टेज करके ओवरनाइट छोड़ देंगे तो डिहाइड्रेट हो जाएगा, ठीक है। डिहाइड्रेशन आप पैसिवली भी कर सकते हैं और एक्टिवली भी कर सकते हैं, डिपेंड करता है आपके प्रोटीन के टेक्निक पे, ठीक है। आगे बढ़े, यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बताइएगा, हमारे हिसाब से नहीं होना चाहिए। तो फर्स्ट इक्विलिब्रेशन, अब फिर जब रिहाइड्रेशन करेंगे तो आपको इक्विलिब्रेट भी करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें भैया स्टैकिंग नहीं है, इसमें सीधे रिजॉल्विंग है, क्योंकि स्टैकिंग आपका जो भी प्रोटीन स्टिक होगा वो किस में होगा, आईपीजी स्ट्रिप्स में ही हो जाएगा, तो स्टैकिंग बफर यहाँ नहीं है, स्टैकिंग जेल आपका है ही नहीं, आपके पास जो भी है वो क्या है, बस सेपरेटिंग जेल है, ठीक है। तो जो भी काम करना है आपको इसी आईपीजी स्ट्रिप्स के साथ ही करना है, ठीक है, जो भी स्टैकिंग स्टैकिंग सारा इसी में हो जाएगा, ठीक है। तो सैचुरेट आईपीजी स्ट्रिप्स विथ एसडीएस, दैट इज रिड्यूसिंग एजेंट, आपने क्या किया एसडीएस डाल दिया ताकि आपका प्रोटीन मिनराइज हो जाए और नेगेटिव यूनिफॉर्म चार्ज आ जाए उस पर। 6 mg यूरिया, 2% एसडीएस, इतना मोलर ट्रिस एचसीएल, पीएच 8.8, 20% ग्लिसरॉल एंड 130 मिलीमोलर डीडीटी से आप पहली बार क्या करेंगे, अपने जेल को आईपीजी स्ट्रिप को उसमें डाल देंगे, ठीक है। फिर उसके बाद आप वाटर ट्रीटमेंट करेंगे फॉर हाफ एन मिनट। उसके बाद सेकंड इक्विलिब्रेशन क्या करेंगे, आप जैसे डीडीटी ने क्या किया होगा उसमें, या बीटा मर्करी इथेनॉल आप डालेंगे तो क्या करेगा, आपके एसएस ब्रिज को तोड़ देगा, यानी और लीनियर फॉर्म में प्रोटीन को आपको बदलेगा, ठीक है। लेकिन जब आपके पास आयोडो एसिड का मेट नहीं होगा तो क्या होगा, फिर से वो डाइसल्फाइड ब्रिज बन जाएगा। तो इसको रोकने के लिए जो सेकंड इक्विलिब्रेशन करते हैं उसमें ये डीडीटी को जगह पे हम क्या करते हैं, आयोडो एसिटामेट, सेम थोड़ा बहुत इधर उधर कंसंट्रेशन का सेम का भी रखेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आयोडो एसिटामेट करेंगे ट्वाइस, 10 मिनट के लिए आप इसको इक्विलिब्रेट करेंगे, तो इक्विलिब्रेट होने के बाद आपका सारा काम फिनिश, अब आपको जेल चलाना रह जाएगा, ठीक है। यही यहाँ पे भी डिस्कस किया गया रिहाइड्रेशन कैसे करेंगे, तो इसमें मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा, इसको आप अगर पढ़ना चाहें तो आप वीडियो रोक करके आप देख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आपको बोर करूँ और वीडियो लंबा ना हो जाए, इस पर हम ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। सेलेक्टिंग है सैम्पल एप्लीकेशन मेथड, तो कप की लोडिंग करते हैं, लोडिंग कैसे करते हैं आपको डायरेक्ट दिखाएंगे, और अगर इसमें कहीं प्रॉब्लम होगा तो आप मुझे ज़रूर बताएंगे, क्योंकि मुझे नहीं लगता आपको कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा इस सब के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, ठीक है। सैम्पल लोडिंग एंड प्री रिहाइड्रेटेड आईपीजी स्ट्रिप, रिहाइड्रेशन करेंगे तो रिहाइड्रेशन, ये देखिए चैम्बर है, इसमें आप क्या करेंगे, अपना बफर छोड़ेंगे, और आप चाहें तो इलेक्ट्रोड की असेंबली है, वोल्टेज देना चाहें तो दे सकते हैं, वोल्टेज देंगे तो क्या होगा, एक्टिव होगा, और अगर नहीं देंगे कुछ तो वो पैसिव होगा, ठीक है, इस सब पे ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हैं कि आपने इसमें आईपीजी स्ट्रिप्स अपना डाल दिया, जो आपने आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग करने के बाद जो आप किए हैं उसको आपने क्या कर दिया, उसमें रिहाइड्रेशन बफर में आप रिहाइड्रेट करेंगे उसके बाद क्या करेंगे, क्योंकि अभी इस पे कोई प्रोटीन नहीं है, अभी आप आईपीजी स्ट्रिप्स को चार्ज कर रहे हैं, बेसिकली दिमाग में रखो कि इसकी चार्जिंग चल रही है, इसको हमें यूज़ करने से पहले किसी चीज़ को कहते हैं ना कि भाई इसको चार्ज करो या उसको मतलब यूज करने के लायक बनाना, तो आप अभी आईपीजी स्ट्रिप्स को क्या कर रहे हो कि वॉश कर रहे हो, धो रहे हो, मतलब कि उसमें ऐसा माहौल क्रिएट कर रहे हो ताकि वो आपके प्रोटीन को आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट के बेसिस पे आपको अरेंज करके दे दे, ठीक है। तो पोजिशन कर लिए और आप इस बेसिस पे आप क्या करेंगे, धीरे से अब आपका धीरे से क्या होगा, ट्रांसफ़र करेंगे, ट्रांसफ़र मेथड हो, ट्रांसफ़र करने के बाद आप क्या करेंगे, कप की लोडिंग के बाद इसको पैक करेंगे, इसको पैक करने के बाद आपको क्या करना है, इलेक्ट्रोड प्लेस करना है पॉड, ताकि उसमें आप आराम से धीरे धीरे क्या करें, इलेक्ट्रिसिटी पास होगी, ठीक है। और पोजिशनिंग ऑफ इलेक्ट्रोड असेंबली को कैसे पोजिशन करना है ये आप पढ़ सकते हैं उसे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सैंपल को लोड करेंगे कवर के ऊपर, आप 150 माइक्रोलीटर तक क्या कर सकते हैं, सैंपल को लोड कर सकते हैं और उसको फिर छोड़ सकते हैं, या फिर धीरे धीरे आप क्या कर सकते हैं कि आप प्रोग्राम सेटअप रहेगा और उस पर उसके बेसिस पे धीरे धीरे उस पर प्रोग्राम पे वो चलता रहेगा, ठीक है। चलिए
अब हम आपको बताएं कि आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट का क्या वैल्यू है। ये चार्ट जो है आपको बिल्कुल याद रखना है, ये पीके हुआ कार्बोजैलिक एसिड के लिए, अल्फा अमीन के लिए, और ये साइड चेन के लिए दिया हुआ है। तो इस बेसिस पर किसी भी प्रोटीन के अंदर जो जो अमीनो एसिड होंगे उनके बेसिस पर क्या होगा, इनका चार्ज कितना क्या है, और अगर नेट चार्ज कैलकुलेशन करना है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी लेक्चर बना रखा है, तो आप उसको गो थ्रू करें, वहाँ पे देखें, ठीक है। तो आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट कैसे इम्पॉर्टेंट है यहाँ पे थोड़ा हम देखते हैं। मैंने क्या बोला कि जब पीआई और पीएच बराबर होगा तब जीरो हो जाएगा आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। तो इसी बेसिस पर जहाँ पे जीरो हो जाएगा, जब चार्ज ही नहीं है, तो वहाँ पे जाकर के प्रोटीन क्या हो जाएगा, स्टिक कर जाएगा, रुक जाएगा, उसका आगे ना पीछे बढ़ेगा ही नहीं, ठीक है। तो ए पी आई और पी एच सब अलग अलग प्रोटीन का अलग अलग होगा, तो जहाँ पे जीरो होगा, जैसे मान लो कोई एसिडिक प्रोटीन है, ठीक है, आपको एक अच्छे से समझा ही देता हूँ, ठीक है। सपोज ये आई पी जी स्ट्रीप है, ठीक है, यहाँ पे आपका कैथोड है और यहाँ पे एनोड है। आपने कहीं पे भी प्रोटीन लोड करो, चाहे इधर करो चाहे इधर करो, मैं लोग कहते हैं निगेटिव की तरफ करो, ठीक है, निगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाएगा, क्योंकि लेकिन मैं कहता हूँ कहीं लोड करो ना, क्योंकि आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट की बात है भाई। जहाँ आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट मिलेगा, पीएच है ना ऊपर में दिया हुआ, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 जैसा स्ट्रिप होगा जैसा पीएच है, तो आप कहीं भी छोड़ो, जहाँ पे आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट होगा वहाँ पे आके प्रोटीन ऑलरेडी स्टिक कर जाएगा। अगर 5 होगा तो इधर से यहाँ जाकर रुक जाएगा, और इधर लोड करेंगे तो यहाँ से यहाँ के रुकेगा। मतलब कि ये सोचना नहीं है कि लोड कहाँ करना है, ये मेरा अपना थॉट है कि आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट जब ऑलरेडी, और ऐसा मैंने पेपर भी देखा कि आप कहीं पे भी लोड करेंगे तो पहुँचेगा वहीं, इसीलिए आपको इस पर ज़्यादा नहीं सोचना है कि किधर लोड करना चाहिए हमें, कहीं पे भी लोड करो पहुँचेगा वहीं, ठीक है। तो थोड़ा और समझने के लिए मैं आपको थोड़ा फिर से आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट की बात करेंगे कि क्या होता है आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट। कोई भी अमीनो एसिड का एक होता है पीके वैल्यू, जो कि बेसिक नेचर पे होता है, जब लो पीएच होता है तो क्या होता है, अमीनो एसिड पे पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। और जैसे जैसे आप पीएच क्या करोगे, बढ़ाओगे, यानी हाइड्रोक्सिल आयन कंसंट्रेशन यहाँ बढ़ाओगे, तैसे तैसे क्या करेगा, ये डी प्रोटोनेशन की प्रोसेस शुरू होगी, और सबसे पहले कार्बोजैलिक ग्रुप से प्रोटोन लूज कर जाएगा। तो यहाँ पे प्लस, यहाँ पे माइनस, तो रिजल्टेंट क्या हो गया भैया, 0/0 0/0 हो गया, तो 0 हो गया। और यहीं पे अगर जिस प्रोटीन में, तो ये प्रोटीन यहाँ रुक जाएगा, अगर ये अमीनो एसिड में इस तरह का कंडीशन आएगा तो वहाँ रुक जाएगा, निगेटिव होगा। जब और क्या होगा, तो भैया यहाँ से भी लूज कर जाएगा अपना प्रोटोन, तो यहाँ से लूज कर जाएगा, तो नेट निगेटिव चार्ज आएगा। जब बहुत ज़्यादा हाई पीएच पे चले जाएंगे तो आपको इस तरह का प्रोसेस दिखाई देगा। समझ में आया, चलिए आगे बढ़ें। तो ये जो स्टोरी है ना, मुझे बहुत प्यारा लगता है, जब भी मैं अमीनो एसिड की बात करता हूँ ना, तो ये जो नेट चार्ज कैलकुलेशन और नेट की जो प्रोटीन पे चार्जेस जो है ना, ये बहुत ज़्यादा प्ले करते हैं उसके रोल, और उसके मतलब कि कमिंग जो फोर्थ कमिंग जो भी चीज़ें हैं, वे चीज़ें बहुत ज़्यादा डिसाइड करती हैं किसी प्रोटीन को। तो मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको किस रेंज का आपका पीआई है, पीआई बेसिस पर आप स्ट्रिप चूज करें, रेदर देन कि पूरा उठा लें, ठीक है। अगर आपका बेसिक अमीनो एसिड है, बेसिक प्रोटीन है, तो वाई यू आर नॉट यूजिंग फ्रॉम 8-12 When your protein is acidic in nature, why you are not using 6-4 For the better result, you have to choose your strip accordingly, okay? So there is mention. और अगर आपको नहीं पता कि आपका प्रोटीन कैसा है, तो प्लीज़ एक स्पेसी पर जाइए, टूल्स अवेलेबल है, अपने अमीनो एसिड सीक्वेंस को यहाँ पे पेस्ट कीजिए, वो ऑलरेडी आपको कंप्यूट करके दे देगा कि आपकी पी आई अप्रॉक्सीमेटली कितना है, ठीक है। समझ में आया, आगे बढ़ें, चलिए। अब है चूजिंग स्ट्रिप लेंथ। स्ट्रिप लेंथ भी डिपेंड करता है, जो इमोबिलिन हम इसलिए यूज कर रहे हैं क्योंकि इमोबिलाइजेशन टेक्निक के बेस्ट है, ठीक है। ड्राई स्ट्रिप सेल आर अवेलेबल विथ लेंथ ऑफ 7, 11, 13, and 18 और अदर देन 24 ऑल्सो। सो प्रिसाइज जेल लेंथ टॉलरेट +2-mm। अब पता चला कि स्ट्रिप यूज कर ले 11 का और आपका जेल हो गया छोटा, ठीक है। तो ये आपको दिमाग में रखना है कि आपका जो सेकंड डायमेंशन जो इलेक्ट्रोफोरेसिस का है, वो इस तरह का है, ठीक है। आपका स्ट्रिप जो होगा वो इतना ही होना चाहिए, मतलब जेल बड़ा होना चाहिए और स्ट्रिप्स क्या होना चाहिए, +-2 के NM के डिफरेंस पे होना चाहिए।
ताकि सारा जो प्रोटीन हो आपके जेल में चले, ना तो पता चलेगा जेल के बाहर ही निकल गया। तो लेंथ जो है स्ट्रिप का आपको डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है? या और जो भी ज़्यादा यहाँ पे लिखा हुआ लैंग्वेज है वो आप पढ़िए, ठीक है? हम आगे बढ़ें। चलिए, मैंने पहले ही एक इस स्लाइड को डिस्कस किया था कि वाई टू डायमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस एंड देयर स्टेप्स। तो आपको अगर स्टडी करना है ग्लोबल प्रोटीन एक्सप्रेशन का, तो टू डायमेंशनल जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करना ही पड़ेगा अगर ग्लोबलर प्रोटीन है तो, ठीक है? ग्लोबलर प्रोटीन है और पता ही नहीं है कि इसके कितने सब यूनिट हैं, और ये प्रोटीन पता चला कि इसमें इसी के कोई प्रोटीन रिजेम्बलिंग सिमिलर प्रोटीन सेम मोलिकुलर वेट का होगा, तो कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे? तो डिफरेंशियल प्रोटीन एक्सप्रेशन चेक करेंगे। रिजॉल्व करना है प्रोटीन को कॉम्प्लेक्स मिक्सचर से, तो आपको 2D UG करना है। आइसोफॉर्म है प्रोटीन, पता चला कि उसका कोई आइसोफॉर्म है तो कैसे पता चलेगा? तो आपको 2D करना पड़ेगा। पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन चेक करना है, तब भी आप 2D करेंगे। विजुअल एनालिसिस करना है प्रोटीन का, तो भाई 2D करेंगे ही करेंगे आप, ठीक है? तो 2D करने के लिए ये सारी चीज़ें आपको करना पड़ेगा। और लास्ट में 2D करने का मतलब क्या है, हमें मास स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री की तरफ धीरे धीरे अपने लेक्चर को लेके भी जाना है, ताकि हमको पता चले कि अननोन प्रोटीन का क्या सीक्वेंस होगा। ये मास स्पेक्ट्रोस्कोपी के अलावा कोई और दूसरी टेक्निक आपको नहीं बताएगी, ठीक है? तो इसके लिए सबसे पहले आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग जो फर्स्ट डिमेंशन है वो आप करेंगे। इक्विवेरेशन करेंगे जो IPG स्ट्रिप्स का, वो भी कैसे करना है मैंने आपको बता दिया। SDS पेज है जो सेकेंड डायमेंशन है, ठीक है? और स्टेनिंग करेंगे, इमेज एनालिसिस करेंगे, स्पॉट को पिक करेंगे, एंजाइमेटिक डाइजेशन करेंगे और फिर आर्टिकल एनालाइज करेंगे, ठीक है? आगे बढ़ें। चलिए, तो फर्स्ट डिमेंशन में क्या हो गया भैया, जो प्लस में होगा यहाँ पे एसिडिक प्रोटीन आके जमेगा, क्योंकि यहाँ पे निगेटिव चार्ज होता है और एनोड है, तो यहाँ पे जाके होगा। और जो बेसिक प्रोटीन होगा वो नेगेटिव टर्मिनल की तरफ आकर के स्टिक करेगा। IPG स्ट्रिप पर मैं आपका लोकेशन बता रहा, ठीक है? सेकेंड डायमेंशन में क्या होगा कि आपका जो प्रोटीन होगा वो सेम मॉलिकुलर मास का भी होगा, लेकिन वो डिफरेंटली वहाँ पे क्या होगा कि सेपरेट होगा, ठीक है? एक कैथोड है और ये आपका एनोड है, ये इस तरीके से सेपरेट होगा। और आपको पता चलेगा अगर एक ही मॉलिकुलर वेट का प्रोटीन है फिर भी वो अलग अलग pH ग्रेडियंट रखेगा, क्योंकि उसके जो अमीनो एसिड के कंपोजिशन होंगे वो कभी सेम नहीं होंगे। इसलिए आपको ये दोनों प्रोटीन जो सेम मॉलिकुलर वेट के होंगे लेकिन फिर भी आपको दो जगह पे मिलेंगे, ये आराम से तभी कर पाएंगे जब आप फर्स्ट डायमेंशन में आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग करके रखेंगे तब, ठीक है? तो ये फर्स्ट डायमेंशन हो गया हॉरिजेंटल और दूसरा हो गया वर्टिकल। यहाँ पर थोड़ा उल्टा किया हुआ है इसलिए आपको थोड़ा दिखने में अलग लग रहा होगा, लेकिन ऐसे ही हम लोग मानते हैं, ठीक है? अब हम करेंगे पेप्टाइड डिटेक्शन एंड इमेज कैप्चर। तो डिटेक्शन के लिए बहुत सारा हम लोग यूज करते हैं, तो ये आप यूज कर सकते हैं क्योंकि सल्फर होता है मेथायोनिन में या सिस्टीन में भी। तो सल्फर को अगर आप रेडियो एक्टिव करते हैं तो रेडियो एक्टिव मेथड के थ्रू आप प्रोटीन को जेल पे देख पाएंगे। SI3 है, अमोनियम डाई है, ठीक है? तो ए इंटरनल कंट्रोल के लिए SI2 को यूज करते हैं, और ए कंट्रोल के लिए और एक थ्रेडेड के लिए, है ना? तो इस तरीके से आप अगर डिफरेंशियल एक्सप्रेशन चेक कर रहे हो प्रोटीन का, तो आपको एक तरह से तो प्रोटीन अगर मान लो कि एक ही तरह का प्रोटीन कई पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन में जा रहे हो, सबको एक साथ देखना हो, मल्टीप्लेक्स करना हो डिजीज को, अगर 20 हेल्दी पेशेंट है, 20 अनहेल्दी पेशेंट है, दोनों के प्रोटीन को मैच करना है, तो उसमें आपको क्या करना है, तरह तरह के आपको रंगीन डाई यूज करना पड़ेगा, ठीक है? तो ये क्या होते हैं, कलर डाई होते हैं। इसके बारे में आप नेट से पढ़िए, क्योंकि यहाँ पे मुझे बहुत कम टाइम है इसलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं बताऊँगा। माइक्रोएरे वगैरह डिस्कस करेंगे, कभी डिस्कस करेंगे तो इस पर अलग हम आपको लेक्चर बना करके देंगे, ठीक है? अलेक्सा फ्लोरो है, ये भी फ्लोरोफोर है, इससे भी हम स्टेन करते हैं। ज़्यादातर जो यूज होता है वो कुमासी यूज होता है, सिल्वर यूज होता है, रूबी यूज होता है, ठीक है? फ्लेमिंगो यूज होता है, जो कि मेजरली यूज किया जाता है लैबों में, वो यही किया जाता है, ठीक है? कुमासी ब्लू और सिल्वर स्टेन तो ड्रेस्टिकली यूज होता है, मैंने फ्रिक्वेंटली यूज, किसी भी लैब में जाएंगे तो आपको फ्रिक्वेंटली इजिली अवेलेबल मिलेगा आपको ये दोनों चीज़ें, ठीक है? तो ऑटो रेडियोग्राम करेंगे जब आप रेडियो एक्टिविटी से काम करेंगे। ऑटो रेडियोग्राम में जब सल्फर 35 यूज करेंगे तो फेम्टोग्राम तक का भी चीज़ को वो क्या करेगा, डिटेक्ट कर लेगा। इसलिए ऑटो रेडियोग्राम की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है। इसमें आप क्या कर सकते हैं,
सल्फर को कर सकते हैं रेडियोएक्टिव, कार्बन को कर सकते हैं, हाइड्रोजन को कर सकते हैं, ठीक है। या फिर प्रोटीन, अगर जैसे प्रोटीन आपका पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन का है तो P32 और Fe33 भी यूज कर सकते हैं। तो आयोडो रेडियोग्राम के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप ये सारी चीज़ें यूज कर सकते हैं, ठीक है। सिल्वर स्टेनिंग में क्या होता है, 1 नैनोग्राम से नीचे भी अगर डीएनए है या प्रोटीन या कोई भी, सॉरी प्रोटीन का क्वांटिटी है, तो ये डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है। और बाय ओमिटिंग ग्लूटामाइड फ्रॉम द सैनिटाइजर एंड फॉर्मल्डिहाइड फ्रॉम द सिल्वर नाइट्रेट सॉल्यूशन, द मेथड बिकम कंपेटेबल विथ मास स्पेक्ट्रोफोटोमेट्रिक एनालिसिस ऑल्दो द एक्सपेंसिव एक्सपेंस ऑफ सेंसिटिविटी, ठीक है। सेंसिटिविटी भी सिल्वर स्टेन का कोमासी ब्लू से बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन नॉर्मल लोग कोमासी ही यूज करते हैं। जब मतलब 10 नैनोग्राम प्रोटीन भी होगा तो कोमासी से डिटेक्ट किया जा सकता है। तो लेकिन ये है कि आपको याद रखना है कि ये अलग अलग टेक्निक्स हैं, लेकिन हम लोग ज़्यादातर यूज क्या करते हैं लैबों में, कोमासी ब्लू। तो भाई फ्रिक्वेंटली किसी भी लैब में कोमासी पे ही काम होता है, कोमासी यूज होता है, ठीक है। ब्लू स्टेन होता है कोमासी ब्लू। कोमासी के भी दो होते हैं, एक R250 और एक G250। इसके बारे में पढ़ लीजिएगा, मैंने लॉरी और उसमें जो प्रोटीन एस्टिमेशन लेक्चर में मैंने इसके बारे में बताया था कि जी में क्या होता है, 2 मिथाइल ग्रुप होता है, इसीलिए क्या होता है ये सेंसिटिव होता है मिथाइल ग्रुप, और ये एक कम सेंसिटिव होता है, ये रेजिस्टेंट होता है और ये सेंसिटिव होता है, ठीक है। तो ये फ्लोरोसेंस लेवल है, फ्लोरोसेंस अगर आप जोड़ना चाहें तो फ्लोरोसेंस के थ्रू भी आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो सेंसिटिविटी की जो समरी है वो इस तरह से है, कोमासी ब्लू R50, कोमासी कोलाइडल अगर जो वो यूज करेंगे जो जी है G250 का, तो एक और भी कम नैनोग्राम का भी प्रोटीन होगा तो वो क्या करेगा आपको डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है। ज़्यादातर हम लोग यूज करते हैं कोमासी और सिल्वर स्टेन, ठीक है। तो भैया अगर सब कुछ सही रहा तो इस तरह का इस रेंज में आप प्रोटीन को, मैं कंपेरिजन दिखा रहा कि कौन प्रोटीन कितना डिटेक्ट कर सकता है, ठीक है। समझ में आया बात, कोमासी ब्लू अगर 10 से 15 नैनोग्राम है तो जज कर लेगा कि हाँ भाई है, डिटेक्ट कर लेगा। जो रूबी है स्पायरो रूबी वो 1 नैनोग्राम तक चेक कर लेगा, और सिल्वर स्टेन 0.5 नैनोग्राम तक यूज कर लेगा। तो कोमासी और सिल्वर लोग ज़्यादा यूज करते हैं इन कंपेरिजन टू द रूबी, ठीक है। पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको ग्लाइकोप्रोटीन या फॉस्फोप्रोटीन को क्या करना पड़ेगा, टैग करना पड़ेगा, फ्लोरोसेंस लेवल करना पड़ेगा, और फ्लोरोसेंस और फॉस्फोरेसेंस के बेसिस पर भी आप प्रोटीन को डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से कॉपर स्टेन करेंगे तो इस तरह से जेल आएगा, सिल्वर स्टेन करेंगे तो इससे आएगा, कोमासी करेंगे तो इस तरह से आएगा। ये जेल स्ट्रेन करने के बाद ये कुछ एग्जाम्पल हैं जो आपके लिए हैं। तो मेजरली हम लोगों को क्या फोकस करना है, कोमासी और सिल्वर स्टेनिंग, जो कि किसी भी प्रोटियोमिक्स लैब में आपको ये दोनों यूज होते हैं और आपको आसानी से अवेलेबल मिलते हैं। अगर एवरीथिंग विल बी गुड देन यू विल गॉट दिस टाइप ऑफ पॉइंट, और डिपेंड करता है कि आपका कहाँ पे PI है और कितना मॉलिकुलर वेट है। इसको आपको एक्सरसाइज कीजिए MS के लिए, मास स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री के लिए लेके जाइए आगे, ठीक है। लेकिन एक कहना बड़ा ईजी है लेकिन करना बहुत टीडियस है, ठीक है। थोड़ा प्रोटियोम के बारे में आपको बता ही दें, ऐसे प्रोटियोमिक्स का लेक्चर है नहीं क्योंकि हम लोग टेक्निक कवरअप कर रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा बताएंगे। प्रोटीन प्रोटियोम टर्म जो लिया गया, प्रोटीन इन कॉम्प्लीमेंट ऑफ द जीनोम, ठीक है। जीनोम सेम होगा लेकिन प्रोटियोम सेम नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे बीच में इंटरमीडिएट होते हैं। जब मॉलिक्यूलर बायोलॉजी आपको थोड़ा सा पता होगा तो आपको पता होगा ट्रांसक्रिप्शन होता है, ट्रांसलेशन होता है, रेप्लिकेशन होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन होता है, पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन होता है, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल मॉडिफिकेशन होते हैं। तो इतने सारे होने के बाद क्या जीन और प्रोटीन में डिफरेंसेज नहीं होंगे? तो भाई इनॉर्मस नंबर ऑफ डिफरेंसेज होते हैं, ठीक है। जितने डिफरेंसेज होते हैं उतना ही प्रोटियोम स्टडी करना डिफिकल्ट होता है। यानी कि जीनोम की स्टडी आसान है, ट्रांसक्रिप्टोम की थोड़ा सा टीडियस हो जाएगा, और प्रोटियोम का तो कहना ही नहीं कितना डिफिकल्ट हो जाएगा। तो प्रोटियोमिक्स पे काम करना कोई ईजी खेल नहीं है, ठीक है। जीन तक आप लोग काम कर सकते हैं, ट्रांसक्रिप्ट पे काम कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन प्रोटियोम पे काम करने के लिए आपके पास ग्रेट एक्सपर्टीज होना चाहिए और माइंड ब्लोइंग आइडिया होना चाहिए, तभी आप प्रोटियोम पे काम कर सकते हैं, ठीक है। प्रोटियोमिक्स हैंडल करना आसान काम नहीं है, है ना। डिफरेंट सेल एंड टिश्यू टाइप हैव सेम ऑर्गेनिज्म,
डिफरेंट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन द सेम ऑर्गेनिज्म, मतलब कहने का मतलब वेरिएबिलिटी मिलेगा आपको टिश्यू से टिश्यू, सेल से सेल, सेल एक ही सेल में एक समय पे सारे प्रोटीन नहीं बन रहे होते हैं. दिस ऑल इज फाइनली ट्यून इन द सेल. सो डायनेमिक्स इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू नो. सो रिस्पॉन्स टू जीनोमिक एनवायरमेंटल फैक्टर प्ले वेरी इंपॉर्टेंट रोल. समझिए डिजीज स्टेज है, अभी देख लो डिजीज स्टेज में क्या कितने सारे प्रोटीन बदले होंगे. ड्रग चैलेंज, आप आसानी से कोई भी, अभी क्या हो रहा है कोविड 19 की ही हम बात कर लें. और एक बहुत अच्छा बात हम आपसे पूछने जा रहे हैं, कोविड 19 से पेशेंट मरने वाले कम हैं, दवा खा करके मरने वाले संख्या ज़्यादा है. पूछो क्यों? क्योंकि भाई इनको मलेरिया का दवाई खिला रहे हो, HIV की दवा खिला रहे हो, और पता नहीं क्या क्या खिला रहे हो. ठीक है, तो जो दवा खिला रहे हो तो ड्रग चैलेंज हो रहा है ना बॉडी, तो आप एक गिनी पिग तो नहीं बन रहे हो. ये मेरा चैलेंज है, क्वेश्चन है मेरे दिमाग में जो उठा, मैं आप लोगों से पूछना चाहता हूँ. रियली एक दिमाग में आइडिया आता है, क्या हम लोग टेस्ट ट्रायल तो नहीं बन रहे? पता चल रहा है कि जो भी दवा बन रही है हम लोग टेस्ट ऑर्गेनिज्म की तरह, जो भी अभी जो पकड़े जा रहे हैं उनकी फंडामेंटल राइट्स भी हैक कर ली गई हैं, सारी चीज़ें छीन गई हैं, तो क्या हम धीरे धीरे एक पपेट तो नहीं बनते जा रहे हैं ताकि अब हर चीज़ के लिए वैक्सीन पर डिपेंड करें? वैक्सीन है तो सब कुछ है. इम्यून सिस्टम भी ऐसे धीरे धीरे देखा जाए तो लड़ने की क्षमता धीरे धीरे, जो आपका नेचुरल सिस्टम है वो तो डेवलप नहीं हो पाएगा ना इस डिजीज के अगेंस्ट. और अभी जो आप जो कर रहे हैं कोविड 19 में, जो दवाइयाँ खा रहे हैं, ड्रग जो चैलेंज हो रहा है आपका बॉडी, उसका क्या इम्पैक्ट आएगा? आई डोंट नो. सो ग्रोथ कंडीशन पे भी डिपेंड करता है. और स्ट्रेस तो भाई कह ही नहीं सकते, आप खुद सोच लो अभी कितने स्ट्रेस में हो, पढ़ने लिखने का मन ही नहीं कर रहा. देखिए अभी हमारा मन है पढ़ाने का, पढ़ने का काम छूट गया है. ठीक है, अब हम थोड़ा सा बात कर लें प्रोटियोमिक्स स्टडी की. अभी तो खैर इसके बारे में कम ही डिस्कस करेंगे, लेकिन 2D जेल अप्रोच, 2D जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे है, तो ये भी थोड़ा जान लें कि टॉप डाउन प्रोटियोमिक्स क्या होता है, टॉप अप प्रोटियोमिक्स क्या होता है. टॉप डाउन प्रोटियोमिक्स में क्या है कि आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है प्रोटीन के बारे में, शुरू से आप काम कर रहे हैं. ठीक है, तो प्रोटीन को आप सेपरेट करेंगे, प्रोटीन डिटेक्शन करेंगे, तब आप डाइजेशन करेंगे, डिसोसिएशन होगा, और तब आप मतलब कि इन्फॉर्मेशन आप उससे गैदर करेंगे, और उसके पे धीरे धीरे आप मास स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री के थ्रू आप प्रोटीन के सीक्वेंस को पता करेंगे. ये हुआ टॉप डाउन अप्रोच. टॉप अप अप्रोच प्रोटियोमिक्स का क्या है कि आपके पास सीक्वेंस अवेलेबल है, आप जान रहे हैं प्रोटीन क्या है, लेकिन आपको क्या करना है, उसको ट्रिप्सिन से डाइजेशन करना है और पेप्टाइड को सेपरेट करना है, और फिर पेप्टाइड को डिटेक्ट करना है, और फिर इसके बाद में गैदर इन्फॉर्मेशन करना है कि जो पहले से सीक्वेंस अवेलेबल है और जो अब इन्फॉर्मेशन आ रहा है, क्या इसमें कोई बदलाव तो नहीं है, कोई चेंजेस तो नहीं है. तो ये ज़्यादा सेंसिटिव होता है और इफ़िशियंट होता है ये पता करने के लिए कि ठीक है वो जो अभी प्रोटीन अवेलेबल है उसमें क्या डिफरेंसेज हैं. ठीक है, तो इसके लिए LC-MS अप्रोच यूज करते हैं और MUDPIT. ये सब डिफरेंट, जब अपकमिंग क्लासेस में सब बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन ये है कि आप ये दो चीज़ याद रखें कि दो प्रोटियोमिक्स के अप्रोच होते हैं, एक टॉप अप एक टॉप डाउन. और ये फिर से आएगा, सेम स्लाइड आएगा जब हम मास स्पेक्ट्रोफोटोमेट्री पढ़ेंगे और तब इसको यूज करेंगे. ठीक है, तो ग्लोबल प्रोटियोम मतलब टोटल होल सेल कितने प्रोटीन प्रेजेंट हैं उनके बारे में अगर आपको इन्फॉर्मेशन गैदर करना है तो ग्लोबल प्रोटियोम स्टडी करेंगे. टारगेटेड मतलब कोई अबंडेंस देखना है, पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन देखना है, सब सेलुलर कंपार्टमेंट, न्यूक्लिक एसिड, न्यूक्लियाई देखना है, मेम्ब्रेन देखना है, या फंक्शनल अप्रोच आप कोई जीन और कोई प्रोटीन का इंट्रैक्शन चेक करना चाहते हैं कि यह प्रोटीन इस प्रोटीन से कैसे इंट्रैक्ट कर रहा है. तो प्रोटीन इंट्रैक्शन का टेक्निक्स अलग है जिसे आने वाले अपकमिंग सब्सिक्वेंट लेक्चर्स में कवर किए जाएंगे, बट यहाँ पे याद रखना है कि 2D जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पर ही थे हम, बात 2D जेल का ही हो रहा है. ठीक है, कहीं भी घूमेंगे तो स्टिक कहाँ करेंगे, 2D जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस पे. ठीक है, ए गुड लुक टू स्पॉट पैटर्न स्टिक नॉट गारंटी इन 2D प्रोटोकॉल. 2D प्रोटोकॉल आप जब कर रहे हैं तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जो खोज रहे हैं वही चीज़ आपको दिखाई दे. देखिए ये सबसे पहले क्या किया गया, अनट्रीटेड ह्यूमन सेरम से जब करके, मैंने ह्यूमन सेरम एल्बुमिन को ट्रीट नहीं किया गया. ठीक है, IG एल्बुमिन एंड IgG रिमूवल किट है. ठीक है, तो क्या किया गया, अनट्रीटेड था. ठीक है, एल्बुमिन वगैरह तो देखिए ऐसे क्लंप टाइप का आ गया,
लेकिन जब एल्बुमिन और ये सबसे रिमूवल किया गया ह्यूमन सेरम को, तो देखिए अब आपको जेल पे पिक्चर कुछ इससे ज़्यादा क्लियर मिल रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें भी डिपेंड करती है कि आप क्या स्टडी कर रहे हो और किसका क्या इम्पैक्ट होता है। तो देखिए जब ह्यूमन का प्रोटीन पर आप काम कर रहे हैं तो आपको सेरम प्रोटीन जो होता है, जो बहुत ज़्यादा अवेलेबल होता है, अबंडेंट होता है, आप उसको हटाएंगे तभी तो आप प्रोटीन ऑफ इंटरेस्ट देखेंगे, ठीक है। अब है व्हाई डू वी नीड ए स्टैकिंग जेल। स्टैकिंग जेल आपको SDS में ज़रूरत है, ना कि यहाँ पे। यहाँ पे क्या था, IPG स्ट्रिप पर ही सारा चीज़ स्टैकिंग फटैकिंग जो भी था यहाँ हो गया भैया। तो आपको क्या चाहिए, स्टैकिंग नहीं चाहिए, आपको क्या चाहिए, रिजॉल्विंग चाहिए, ठीक है। तो इक्विलिब्रियम कैसे करते हैं, ऑलरेडी हमने आपको डिस्कस कर रखा है ऊपर में, तो यहाँ पे नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आपको देखना है तो आप इसको रोक करके अच्छे से फिर से आप देख सकते हैं। कुछ नहीं, इक्विलिब्रियम में क्या करना है भैया, कि जो हमारा प्रोटीन है IPG स्ट्रिप में वो टूट कर लीनियर स्ट्रक्चर में हो जाना चाहिए। DTT और आइडोसिटामेट वगैरह से क्या करना है, उसे तोड़ करके फ्रैगमेंट को स्टैक करके हमको ऐसा बना देना है कि सेपरेटिंग जेल में जाए और सेपरेट हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, ठीक है। अब देखिए एक बंदा ने क्या किया, 15 मिनट के लिए इक्विलिब्रेशन किया DTT से, ठीक है, और आइडोसिटामेट उसने मिलाया ही नहीं, भूल गए। तो देखिए जेल की क्वालिटी कितनी अच्छी हो गई मतलब ख़राब हो गया। यहाँ से आप स्टिक करेंगे तो सही इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा, और इसने आया है मिलाया, इक्विलिब्रेशन सही से किया, तो इसके स्पॉट्स क्लियर दिख रहे हैं, ठीक है। तो ये मैं आपको कुछ कमियाँ दिखा रहा है कि अगर आप ये छोड़ देंगे तो कैसा जेल आएगा, ठीक है। आइडोसिटामेट मिलाने का आपका क्या है फंडा, ठीक है। अल्काइलेशन जो सिस्टीन रेसिड्यू पे होता है, मॉडिफिकेशन करते हैं, ये कैसे आइडोसिटामेट जाकर के उसे रोकता है, ये था, ठीक है। लास्टिंग जेल करना, ये मैंने पहले भी कवरअप कर रखा है कि आपको टिमिड पुराना नहीं होना चाहिए, APS जो है वो फ्रेशली प्रिपेयर करेंगे, ठीक है। प्रोटोकॉल कैसे यूज करना है, किसको कैसे मिक्स करना है, ये आप पहले से देख लेंगे, और पोर बहुत जल्दी करेंगे, नहीं कि बहुत देर में करेंगे, ठीक है। अब है डिस्टॉर्शन इन 2D पैटर्न, अगर इस तरह से मिले तो आप क्या करेंगे, ठीक है। अब देखिए ये बंदा को क्या हुआ, ऐसा जेल मिला तो पॉसिबल रीजन क्या है, अनइवन पॉलीमराइजेशन ऑफ जेल ड्यू टू इनकम्प्लीट पॉलीमराइजेशन और टू रैपिड पॉलीमराइजेशन और लीकेज ड्यूरिंग द जेल कास्टिंग। मैंने बोला ना कि हर जैसे टिमिड हो गया, APS हो गया, ये सब का कंसंट्रेशन और नेचर आपको क्लियर रखना है। पता चला यहाँ पे क्या हुआ, जेल जो है सही से बना ही नहीं, कास्ट ही नहीं हो पाया, तो ये ऐसा आपको दिख रहा है, ठीक है। इसको रिमेडी कर सकते हैं, कैसे रिमेडिएट कर सकते हैं, कि क्या करेंगे, डीगैस द जेल सॉल्यूशन, उसको डीगैस कर दीजिए तो क्या होगा, पॉलीमराइजेशन थोड़ा सा सही हो जाएगा। पॉलीमराइजेशन कैन बी एक्सेलरेटेड बाई इंक्रीजिंग बाई 50% अमाउंट ऑफ अमोनियम पर सल्फेट एंड टिमिड, आप ऐसे कर लीजिए, या फिर 33% इसको करके, मतलब ऐसा तो हो गया तो भैया आप एक्सपेरिमेंट हमारे समय से दोबारा रिपीट ही कर लो, अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप इसी पे कुछ देखना चाहते हैं तो ये आपके लिए रिमेडी है, आप इसको इस्तेमाल करके देख सकते हैं, ठीक है। इंश्योर दैट लीकेज नहीं होना चाहिए जेल कास्टिंग पे, पता चला कि जेल किया और पता चला सब नीचे से निकल गया, तो हो गया राधे राधे, ठीक है। और भी देखें अब इसमें क्या है, ठीक है। आप देखिए ये ऐसा जेल है, इसका रीजन क्या है, सैंपल और नॉट कम्प्लीटली सॉल्युबलाइज्ड प्रायर टू एप्लीकेशन, आपका जो सैंपल था प्रोटीन सैंपल वो क्या हुआ, सही से सॉल्युबलाइज्ड ही नहीं है, सॉल्युबल ही नहीं है, और या पुअरली डिहाइड्रेशन हुआ है आपका IPG स्ट्रिप का, ताकि उसमें क्या हुआ, प्रोटीन सही से अच्छे से मतलब कि IPG स्ट्रिप पे नहीं गया, तो आपको इस तरह से दिखेंगे। तो इसका रिमेडी क्या है, इसको देखिए ऐसा था, इसका रिमेडी देखो इसमें ऐसा है, मेक श्योर दैट द सैंपल इज कम्प्लीटली स्टेबल एंड सॉल्युबलाइज, पहली बात तो आपको पहले ही देख लेना है ना। रिपीटेड प्रेसिपिटेशन, पता चला कि प्रेसिपिटेट ना हो,
ये सब को आपको अच्छे से देखना है और हॉरिजेंटल स्ट्रेकिंग पे ध्यान देना है. इंक्रीज द कंसंट्रेशन ऑफ द सॉल्युबलाइजेशन कंपोनेंट्स इन द रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन. अगर ऐसा है तो कंपोनेंट को बढ़ाएं, इंक्रीज द कंसंट्रेशन ऑफ आईपीजी बफर, बफर भी बढ़ा के देखें, तो आपको शायद रिमेडिएट होकर के आपको इस तरह का जेल पैटर्न आपको मिले. ठीक है, अब है हॉरिजेंटल स्ट्रिकिंग एंड इनकम्प्लीटली फोकस्ड स्पॉट्स. अब क्या है, इंटरफेरिंग सब्सटेंस. पता चला जब आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग चल रही है तो उसमें कोई चीज़ आपका हिंडर कर रहा है आपको उस प्रोसेस को. क्या हुआ कि नॉन प्रोटीन इम्प्योरिटीज इन द सैम्पल कैन इंटरफेयर विद आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग कॉजिंग हॉरिजेंटल स्ट्रिकिंग इन द फाइनल 2D रिजल्ट पार्टिकुलरली टुवर्ड्स द एसिडिक साइड ऑफ द जेल. क्योंकि जेल में एसिडिक पीएच होगा ना, जैसे आप स्ट्रिप लगाएंगे तो उसमें क्या होगा, एक ग्रेडियंट होगा ना. तीन से 11 के बीच में, ठीक है. तो जब ये होगा तो जब एसिडिक रेंज में देखेंगे तो यहाँ पे गड़बड़ मिल सकता है आपको. अगर एसिडिक प्रोटीन है तो राधे राधे पूरा हो गया आपका प्रोटीन का. ठीक है, तो आप क्या करेंगे, मॉडिफाई सैंपल प्रिपरेशन टू लिमिट दिस कंटामिनेशन. तो आपको सैंपल प्रिपरेशन अच्छे से करना है, रिमेडिएट कीजिएगा, तो आपको मे बी इस तरह का आपको जेल मिले. ठीक है, अब हम करते हैं पॉसिबल काउज. ऐसा जेल का क्या है, आयनिक इम्प्योरिटीज और आयनिक डिटर्जेंट इन द सैंपल. पता चला कि जब आप कर रहे हैं तो सॉल्ट कंसंट्रेशन बिलो 10 mm डाइल्यूशन एंड सैंपल बाय डायलिसिस. मान लो कि आपके सैंपल में सॉल्ट छूट गया तो भैया डायलिसिस कर लो जेल चलाने से पहले. अगर आपको लगता है कि नहीं मेरे प्रोटीन में सॉल्ट ज़्यादा है तो डायलिसिस क्यों नहीं परफॉर्म कर रहे हो, सॉल्ट को हटाओ. प्रेसिपिटेशन ऑफ ट्राइक्लोरोएसिटिक एसिड एंड एसीटोन सब्सिक्वेंट रीसस्पेंशन इज अनदर इफेक्टिव डीसॉल्टिंग टेक्निक दैट रिमूव लिपिड्स न्यूक्लियोटाइड एंड स्मॉल मॉलिक्यूल्स. तो आप ये सब ट्रीट करो, ट्रीट करने के बाद जितनी भी इम्प्योरिटीज हटाओगे उतना ही अच्छा होगा आपके लिए. रिड्यूस द इफेक्ट ऑफ आयनिक इम्प्योरिटीज बाई मॉडिफाइंग IEF आइसोइलेक्ट्रिक फोकसिंग प्रोटोकॉल. लिमिट द वोल्टेज बिटवीन इतना एंड इतना फॉर 2 hours, देन रिज्यूम ए नॉर्मल वोल्टेज स्टेट प्रोग्राम. इफ आयनिक डिटर्जेंट इज SDS इज यूज इन द सैम्पल प्रेसिपिटेशन द फाइनल कंसनट्रेशन मस्ट नॉट एक्सीड इतना परसेंट आफ्टर डायल्यूशन इन टू द रिहाइड्रेशन सोल्यूशन. तो SDS है तो उसको क्या कीजिए, कम कीजिए. ठीक है, और क्या कीजिए, चैप्स वगैरह, चैप्स और SDS का रेशियो 8:1 है तो आपके लिए सही होगा. ठीक है, वो सोलबलाइजेशन प्रोटीन सोलबलाइजेशन के लिए यूज होता है चैप्स. ठीक है, देखें यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे इनसफिशियंट इक्लुबरेशन. अगर इक्लुबरेट सही से नहीं करेंगे तो आपको ए पॉसिबल रीजन मिलेगा कि इस तरह का जेल मिलेगा. तो सेकंड डायमेंशन क्या होगा, बफर सॉल्यूशन का इनकरेक्ट प्रिपेयर है. ठीक है, सेकंड डायमेंशन का जो बफर है, जो ट्रिस्टग्लाइसिन बफर है, वो सही नहीं है तो भी प्रॉब्लम हो सकता है. SDS जो है इलेक्ट्रोफोरेसिस बफर में ज़्यादा हिंडर करता है. SDS अगर मान लिया जाए बहुत ज़्यादा बढ़ गया जेल में तो भी प्रॉब्लम हो सकता है. तो इसके लिए रिमेडी क्या है भैया, कि प्रोलॉन्ग कीजिए, इक्लिब्रेशन टाइम को बढ़ाइए और सही से इक्लिब्रेट कीजिए, फ्रेश सॉल्यूशन प्रिपेयर कीजिए और SDS को जितना कम रखिए. ये सारे और भी हैं जो आपको मिलेंगे. इम्प्योरिटीज सैंपल में है तो कैसे इसको आप रेडिएट करेंगे, और रिहाइड्रेशन में प्रॉब्लम है तो इस तरह का जेल आ सकता है. तो इधर आपका पॉसिबल काउज कुछ रहे और इधर रिमेडीज दिया हुआ है, इसको आप अच्छे से पढ़ें और कोई प्रॉब्लम हो तो फिर हमसे पूछें. ठीक है, अदर रीजन फॉर हॉरिजॉन्टल स्ट्रिकिंग क्या है, डिटर्जेंट कंसंट्रेशन इज टू लो. ठीक है, एरिया कंटेंट यूरिया कंसंट्रेशन इज टू लो, DTT कंसंट्रेशन इज टू लो और इम्प्रॉपर है, सफिशियंट नहीं है. रॉन्ग सैंपल एप्लीकेशन पॉइंट, कप लोडिंग ही प्रॉब्लम हो रही है, प्रोटीएज एक्टिविटी हो रही है, रिहाइड्रेशन टाइम इज टू शॉर्ट. ठीक है, इनसॉल्युबल प्रोटीन इन द सैंपल, सैंपल में प्रोटीन ही सॉल्युबल नहीं है तो आप क्या करेंगे,
protein precipitation on sample application point is 10 to 20 volt per centimeter, मतलब protein precipitate कर जा रहा है, ठीक है। तो ये सारा रीजन है। तो अब हम क्या करते हैं कि वाटर कंडेंसेशन ऑन आईपीजी स्ट्रिप्स, तो इस तरीके से करेंगे तो पुअर क्वालिटी का टीमिड का होगा तो इस तरह से जेल आएगा, ठीक है। ये क्या है, वाटर कंडेंसेशन आईपीजी स्ट्रिप, तो वाटर ज़्यादा हो जाएगा तो भाई पूरा स्पॉट बिगड़ जाएगा, ठीक है। और टीमिड सही नहीं रहेगा, ओल्ड रहेगा तो ऐसे ऐसे हो जाएगा, ठीक है। बैड क्वालिटी रिएजेंट्स होगा तो इस तरह से आपका जेल आएगा, आपको स्पॉटिंग करने में बहुत प्रॉब्लम होगी, ठीक है। 2D जेल को इमेज इंटरप्रेट करने के लिए क्या है, इमेजिंग और नॉर्मलाइजेशन, ये सारी चीज़ें क्या हैं, आपको थोड़ा ध्यान देना है। तो क्या क्या आपको ध्यान देना है, तो पहले तो है यू हैव टू गो ऑन प्रोटीन मिसिंग, कहाँ प्रोटीन मिसिंग है, नो यू हैव नो गोन टू एक्स्ट्रा प्रोटीन, कहने का मतलब है दोनों बेचारा फंसा हुआ है इसी चक्कर में कि भाई गया कहाँ, मेरा स्पॉट क्यों नहीं मिल रहा। तो भाई पता चला सब कुछ सही कर रहा है तब पर भी हमें नहीं मिल रहा है, तो भाई रीज़न ये भी हो सकता है, क्या इमेज रैपिंग सही नहीं है, नॉर्मलाइज आप सही से नहीं कर पा रहे हो, स्टैटिकल सिग्निफिकेंस आपको सही से नहीं मिल रहा है, रियल स्पॉट वर्सेज आर्टिफैक्ट्स, कहने का मतलब कि कुछ और भी आ गया हो, पता चले कि आप उसको समझ रहे नहीं है तो मेरा ही स्पॉट है, ठीक है। तो इंटरनल स्टैंडर्ड्स को सही से आप देखें, स्टैंडर्ड जो आपने बना रखे हैं वो देखिए, जेल टू जेल वेरिएशन भी है उसको देख लीजिए, सेंसिटिविटी पे फोकस कीजिए, और हमारे समझ से आप अगर इतना ध्यान देंगे तो आपका SDS प्रोटोकॉल में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। 2D जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस आपके लिए बहुत इजी प्लेटफॉर्म होगा और बहुत अच्छे से कर लेंगे। ये कुछ सैप 2D के सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि आप देख सकते हैं, कमर्शियल सॉफ्टवेयर जैसे मेलानिन 4 है, इमेज मास्टर 2D इलाइट है, पोर टेक्स 2D एडवांस ये भी टेक्निक है, PD क्विस्ट 6.1, मतलब ये सारे टेक्निक्स हैं जो कमर्शियल सॉफ्टवेयर है, इसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, अपने रिजल्ट्स को सही से आइडेंटिफाई कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं, ठीक है। ये जो कॉमन सॉफ्टवेयर्स हैं जिनके फीचर्स क्या हैं कि भाई इमेज जो है कंट्रास्ट करके देगा, कलर अच्छे से करके देगा, जेल एनोटेट करेगा, स्पॉट सिलेक्शन करेगा, ठीक है, मार्किंग करके आपको देगा कि आपका कहाँ पे आपका बैंड है, कौन सा स्पॉट है जो सही है, ठीक है। ऑटोमेटेड पिकिंग मतलब कि जो पिक है उसको सही से करेगा, ठीक है। फिर है स्पॉट एरिया डिटर्मिनेशन, इंटरगेट बहुत अच्छे से करके आपको देगा, मैचिंग, मॉर्फिंग, लैंडमार्किंग टू जेल, मतलब कि दो जेल के बीच में लैंडमार्क करके देगा कि नहीं यहाँ आपका ही बैंड, आपका ही स्पॉट है, इसी को आप लीजिए, ठीक है। तो ये सारे एक कॉमर्शियल जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनके फायदे हैं। और इस तरह से थैंक यू सो मच फॉर योर अटेंशन एंड लिसनिंग मी, एंड एजुकेशन इज़ योर बर्थ राइट, ठीक है। अच्छे से पढ़िए और कनेक्टेड रहिए, और आज मैं बोलूँगा प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल फॉर फ्यूचर नोटिफिकेशन, ओके। एंड माई मिशन इज टू प्रोवाइड एजुकेशन विदाउट एनी फाइनेंशियल सपोर्ट, सो प्लीज हेल्प योर सेल्फ एंड हेल्प दोज हैविंग फाइनेंशियल प्रॉब्लम, जिनके पास फाइनेंशियल प्रॉब्लम है उनको ही पढ़ने का अधिकार है मेरे मेरे अनुसार। तो इसलिए बर्थ इज योर एजुकेशन आपका जन्म सिद्ध अधिकार है, तो इसे आपसे कोई छीन नहीं सकता। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग, स्टे कनेक्टेड एंड थैंक यू सो मच।